بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يجتنبون كبائر الإثم والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون الله مالك الملك اس آیت کے اندر مومنوں کی صفات کو بیان کر رہے ہیں. مومن کبیرہ گناہوں سے پرہیز کرتے ہیں اور فحاشی اور عریانی کے قریب نہیں جاتے, اور جب ان کو غصہ آئے تو وہ معاف کر دیا کرتے ہیں. ناظرین کرام, آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا غصہ اور اس کے متعلق شریعت اسلامیہ کی تعلیمات. اللہ تعالیٰ نے انسان کو مٹی سے پیدا کیا. خود مالک الملک فرماتے ہیں هُوَ الَّذِي خَلَقَكُم مِّن تُرَاب, اللہ وہ ذات تھے جس نے تمہیں مٹی سے بنایا. اِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِنْ طِينٍ لَازِب, ہم نے ان کو ایسی مٹی سے بنایا جو چپکنے والی ہے. خُلِقَ الْإِنسَانُ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ, خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ, اللہ مالک الملک نے انسان کو پیدا کیا من صلصال کالفخار, ایسی مٹی جس کو آگ میں پکایا جائے اور پھر وہ کھنکھنانے لگ جائے. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ, ہم نے انسان کو ایسی مٹی سے بنایا جو جلی ہوئی مٹی ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہیں خلقت الملائکت من نور, فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا. وخلق الجان من مارج من نار, اور جنوں کو شولے والی آگ سے پیدا کیا گیا. وَخُلِقَ آدَمُ مِمَّا غُصِفَ لَكُمْ, اور آدم کو پیدا کیا گیا جس کا وصف بیان کیا گیا ہے. ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان آدم خلق من ثلاث ترابات, بے شک آدم تین مٹیوں سے پیدا کیا گیا, سوداء وبيضاء وحمراء, کالی مٹی سے, سفید مٹی سے اور سرخ مٹی سے. بلکہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی خلق آدم من قبضة قبضها من جميع الارض, اللہ تعالی نے پوری کائنات سے اپنی مٹھی مبارک میں مٹی لی اور اس سے آدم کو بنایا. فجاء بنو آدم على قدر الارض, اس مٹی کی خاصیتوں کے مطابق آدم کی اولاد کی طبیعتیں بنائیں.
जा मिनहुम अल अहमर वल अबयद, किसी को सुर्ख रंग दे दिया, किसी को सफेद रंग दे दिया। वबैन ذلك, और किसी को इन दोनों के दरमियान, मिनहुम अल والسهل والحزن, किसी की तबीयत गमगीन है और कोई बड़ा हशाश बशाश और आसानी वाला है। وبين ذلك والخبيث والطيب, और कुछ लोग पाकीज़ा रहना बड़ा पसंद करते हैं और कुछ लोग खबास्तों से गुरेज नहीं करते। وبين ذلك, और किसी में कुछ ये सलाहियत रख दी और कुछ ये सलाहियत रख दी। अल्लाह ताला ने पूरी कायनात से मिट्टी लेके इंसान को पैदा किया, उसकी हिकमत क्या थी? अल्लाह मालिकुल मुल्क ने इब्तिदा में ही इंसान की तबीयत में तमाम की तमाम सलाहियतें और कैफियतें और आदात को वदियत कर दिया। मोहब्बत भी रखी उसके अंदर और गुस्सा भी रखा। अगर इंसानी तबीयत में मोहब्बत न रखी जाती तो कोई वालिदा अपने बच्चे को दूध न पिलाती, और अगर इंसानी तबीयत में गुस्सा न रखा जाता तो कोई शख्स गैरतमंद न होता और ना ही जिहाद के मयादीन सजते। फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने शरीयत नाजिल फरमाई जो इन तमाम कैफियात को मुतवाजिन बनाने के लिए आई। मोहब्बत उतनी की जाए किसी से जितना अल्लाह ने हुक्म दिया है, गुस्सा उतना किया जाए जितना अल्लाह मालिकुल मुल्क ने जायज करार दिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम फरमाते हैं, अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, لما صور الله آدم في الجنة وتركه ما شاء الله أن يتركه, अल्लाह ने आदम का ढांचा बनाया और उसको जन्नत में रख दिया जब तक चाहा। فجعل إبليس يطيف به, इब्लीस आदम अलैहि सलातु वसलाम के ढांचे के गिर चक्कर लगाने लग गया। ينظر ما هو, और देख रहा है कि ये क्या है। فَلَمَّا رَآهُ أَجْوَفْ, जब इब्लीस ने देखा कि आदम अलैहिस्सलाम का पेट भी बना हुआ है, عَرَفَ أَنَّهُ خُلِقَ خَلْقًا لَا يَتَمَالَكُ, तो पहचान गया कि ये एक ऐसी चीज बनाई जा रही है जो अपने आप पे कंट्रोल नहीं कर सके। और दूसरी रिवायत में आता है, فَلَمَّا رَآهُ أَجْوَفْ, जब देखा कि पेट भी है, قال ظفرت به, हाकिम की रिवायत है, कहने लगा मैं कामयाब हो गया। जो लोग मेरे वस्तों में नहीं आएंगे मैं इस राह को इस्तेमाल करूंगा और उनको सिरात मुस्तकीम से गुमराह करूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इसलिए इस इंसानी तखलीक को सामने रखते हुए जो इंसानी तबीयत है गुस्सा करना, उसके मुताल्लिक रोशन तालीमात दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तग़ज़ब, गुस्सा न करना। नाज़रीन किराम, अभी चंद लम्हात का वक्फा होगा, वक्फे के बाद हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन किराम, वक्फे से पहले हम ये बात कर रहे थे, अल्लाह ताला ने इंसानी तबीयत में हर किस्म की खसलत को वदियत किया है, कि शरीयत इस्लामिया ने उन तमाम की तमाम खसलतों को मुतवाजिन बनाने के लिए रोशन तालीमात दी है।
खुद अल्लाह मालिकुल मुल्क ने इस बात का हुक्म भी दिया है कि गुस्सा किया जाए, लेकिन कहां, जहां अल्लाह का हुक्म होगा। गुस्से की बुनियादी तौर पर दो किस्में हैं, अल-ग़ज़बु लिल्लाह वल-ग़ज़बु लिनफ़्सिही, अल्लाह के लिए गुस्सा करना और अपनी ज़ात के लिए गुस्सा करना। अल्लाह के लिए गुस्सा करना ये मतलूब शरीयत है, और अपनी ज़ात के लिए गुस्से को छोड़ देना ये बहुत बड़ी सआदत है। अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, या अय्युहन नबी जाहिदिल कुफ्फार वल मुनाफिकीन वग़ल्ज़ अलैहिम वमअवाहुम जहन्नम वबिस्सल मसीर। सरताज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काफिर और मुनाफिकों से जिहाद कीजिए, वग़ल्ज़ अलैहिम, और उन पे दलाइल की रोशनी में सख्ती कीजिए, उनका ठिकाना जहन्नम है जो बहुत बुरा है। बल्कि अल्लाह मालिकुल मुल्क फरमाते हैं, قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ بِأَيْدِيكُمْ وَيُخْزِهِمْ وَيَنصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن يَشَاءُ। काफिरों के साथ जिहाद करने के मुतालिक मालिकुल मुल्क ने फरमाया, قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللَّهُ بِأَيْدِيكُمْ, इनसे किताल कीजिए, तुम्हारे हाथों से इनको अल्लाह ताला अजाब से दोचार करेगा। وَيُخْزِهِمْ وَيَنصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ, अल्लाह ताला काफिरों को जलील करेगा और उन पर तुम्हारी मदद करेगा। وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ, और मोमिनों को जुल्म सह सह के जो दिलों में रोग लग चुका था, अल-मालिकुल मुल्क उस रोग से भी शिफायाब कर देगा। وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ وَيَتُوبُ اللَّهُ عَلَى مَن يَشَاءُ, और अल्लाह तुम्हारे सीनों से गुस्से को दूर कर देंगे और जिसको चाहेंगे अल्लाह ताला माफ कर देंगे। इस आयत की रोशनी में हमें ये पता चलता है कि मोमिन गुस्सा तो करता है, लेकिन वहां जहां अल्लाह ने इजाजत दी, काफिरों के खिलाफ इंसान को गुस्सा करना और अकीदे के मुनाफिक के बारे में इंसान का गुस्सा, ये मतलूबे शरीयत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी का तरीका ये रखा था। आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिवायत करती हैं, मा खुय्यिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैन अमरैन إلا أخذ أيسرهما ما لم يكن إثما وإن كان إثما كان أبعد الناس منه ومن انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمات الله। الله مالك الملك جب اپنے پیارے پیغمبر کو دو چیزوں کا اختیار دے دیتے
तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दो चीजों में जो आसानी वाली चीज होती उम्मत के लिए उसको इख्तियार करते, और अगर किसी चीज में गुनाह का शाइबा होता तो सबसे ज्यादा दूर रहने वाले सरताज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। और आपकी आदत मुबारक ये थी, मन तकम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिनफसी इल्ला अन तुन्तहक हुरमातुल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी अपना जाती इंतकाम नहीं लिया था, इल्ला अन तुन्तहक हुरमातुल्लाह, हाँ अगर अल्लाह की हुरमतों को पामाल किया जाता तो फिर इब्ने खतल जैसे को बैतुल्लाह में भी यह हुक्म दिया कि इसको कत्ल कर दिया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम ने खुद गुस्से का इजहार किया और फरमाया, इन अबغض الرجال الى الله الالد الخصم, सबसे मबगूस तरीन अल्लाह के हाँ वो लोग हैं जो बड़े झगड़ालू होते हैं, छोटी छोटी बात पे जमीन और आसमान के खिलाफे मिला देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शिकायत पहुंची, एक सहाबी ने नमाज में किरात को लंबा किया और जरूरतमंद मुसाफिर ने नमाज शुरू की, लंबी किरात की वजह से वह अपनी नमाज पढ़ के चला गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, या अय्युहन नास इन मिनकुम मुनफ्फिरीन, तुम में से कुछ लोग नफरत फैलाने वाले, अय्युकुम युसल्ली बिन नास फलयतजव्वस, जो लोगों को नमाज पढ़ाए उसको चाहिए कि किरात में तख़फीफ करे, फ़इन्ना फ़ीहिमु ज़ईफ़ फ़इन्ना फ़ीहिमु अल-मरीज़ा वल-कबीरा वज़ल-हाजा, मुक्तदियों में कुछ बीमार भी हो सकते हैं, बूढ़े भी हो सकते हैं और हाजतमंद भी हो सकते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद गुस्सा किया ताकि उम्मत को आसानी की तरफ रहनुमाई दी जाए, और एक वक्त फरमाया, लैस الشديد بالسرعة انما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب, पहलवान वो नहीं है जो किसी को पिछाड़ दे, पहलवान तो वो है जो गुस्से पे कंट्रोल कर ले, वो गुस्सा जो जात के मुताल्लिक है उस पे कंट्रोल करने वाला बहुत बड़ा पहलवान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, अनस रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम एक कौम के पास से गुजरे, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर बिकौम यरफऊन हजरा, एक ऐसी कौम के पास से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे जो पत्थर उठा रही थी। فقال ما يصنع هؤلاء, ये लोग क्या कर रहे हैं, قالوا يرفعون حجرا يريدون الشده, ये पत्थर उठा रहे हैं और अपने अंदर कुव्वत चाहते हैं। فقالوا يرفعون حجرا يريدون الشده, ये वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं और अपने अंदर ताकत को आजमा रहे हैं। فقال النبي صلى الله عليه وسلم افلا ادلكم على ما هو اشد منه, क्या मैं तुम्हें ना बताऊं जो इससे भी ज्यादा ताकतवर है, او كلمه نحوها, या इसी तरह का कलिमा कहा, الذي يملك نفسه عند الغضب, जो गुस्से के वक्त कंट्रोल कर लेता है अपने आप पर वो इससे भी ज्यादा ताकतवर है। और दूसरी रिवायत में आता है, अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर बिकौम यस्तरिउन, एक ऐसी कौम के पास से गुजरे जो कुश्ती कर रही थी। فقال ما هذا, फरमाया ये क्या है, قالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا فلان الصريع ما يصارع احدا الا صرع, ये फलां पहलवान है जब भी इसने कुश्ती की है अपने मुखालिफ को पिछाड़ दिया है। فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم
अला अदुल्लुकुम अला मन हुवा अशद मिन्हु, मैं इस पहलवान से भी बड़े पहलवान के मुतालिक आपको बयान न कर दूं। ज़लमहु रजुलन, एक ऐसा आदमी जिस पे किसी ने जुल्म किया हो। फकज़म गैज़ा, और फिर वो अपने गुस्से को पी जाए। फ़ग़लबहु वग़लब शैतान साहिबी, वो अपने ऊपर भी कंट्रोल करता है, अपने शैतान पे भी कंट्रोल करता है, उस शख्स पे भी कंट्रोल करता है और उसके शैतान पर भी कंट्रोल करता है। पहलवान तो एक शख्स को शिकस्त देता है, पिछाड़ता है, गुस्से पे कंट्रोल करने वाला चार लोगों को पिछाड़ता है। तो पहलवान बड़ा वो है जो अपने गुस्से पे कंट्रोल कर ले। अल्लाह मालिकुल मुल्क से दुआ है, अल्लाह मालिकुल मुल्क भी हमें अपने गुस्से पे कंट्रोल करने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।